नमस्कार, मैं विनायक शर्मा और यह है ट्यूनिंग फॉक और इसका यूज़ हम करते हैं हियरिंग टेस्ट में, जैसे कि वेबर टेस्ट, रीने टेस्ट ये हो गए। और ये जो अलग अलग साइज़ के दिख रहे हैं ये अलग अलग फ्रीक्वेंसीज प्रोड्यूस करते हैं। तो कैसे यूज़ होता है चलिए मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले तो ट्यूनिंग फॉक को वाइब्रेट कराना है, या तो टैप करके या तो सर जैसे कर रहे हो वैसे, फिर हेड के ऊपर ऐसे प्लेस करना है। और ये भी ध्यान रखना है कि हम ट्यूनिंग फॉक का स्टेम ही पकड़े हो। ये हम कर रहे हैं वेबर टेस्ट, और इसमें जो हमारे स्कल बोन्स हैं वो ट्यूनिंग फॉक के वाइब्रेशंस को हमारी ईयर तक कंडक्ट करते हैं, और इसको कहते हैं बोन कंडक्शन। नॉर्मली तो हमें दोनों कान में इक्वली सुनाई देता है, या फिर अगर दोनों कान में प्रॉब्लम हो तब भी इक्वली सुनाई देता है दोनों साइड। लेकिन अगर लेटरलाइजेशन हुआ, यानी कि कोई एक कान में ज़्यादा सुनाई दिया, मान लीजिए राइट कान में ज़्यादा सुनाई दे रहा है, तो या तो राइट साइड में कॉन्डक्टिव डेफनेस है या तो लेफ्ट साइड में सेंसरी न्यूरल डेफनेस है, और उसको हम पता करेंगे रीने टेस्ट से। इसमें हम ट्यूनिंग फॉक को वाइब्रेट करके ईयर के पीछे मैस्टोइड बोन में प्लेस करते हैं, फिर वो बोन कंडक्शन के थ्रू साउंड सुनाई देता है। नॉर्मली एयर कंडक्शन जो है वो बोन कंडक्शन से ज़्यादा होता है, तो जब ऐसे सुनाई देना बंद हो जाए, यानी बोन कंडक्शन खत्म हो जाए, फिर ऐसे कान के पास लाए तो उसको एयर कंडक्शन के थ्रू सुनाई देना चाहिए तब भी। लेकिन अगर नहीं सुनाई दे रहा है, यानी कि बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से ज़्यादा है, तो उस साइड कंडक्टिव डेफनेस है। लेकिन अगर रीने टेस्ट नॉर्मल है यानी पॉजिटिव है, और वेबर टेस्ट में उसी साइड ज़्यादा सुनाई दिया था, मतलब कि ऑपोजिट साइड में सेंसरी न्यूरल डेफनेस है।